Now is the time to extend a special welcome, to give a warm round of applause to our chief guest for the evening, ladies and gentlemen. Give a warm round of applause to Sri M.S. Bitta, Chairman, Anti-Terrorist Front, former President, All India Youth Congress, former Cabinet Minister. Sri M.S. Bitta's noble mission to spread awareness against the menace of terrorism among the people through his voluntary organization, Christian All India Anti-Terrorist Front, has rekindled the fire of patriotism among the youth. With a wide network of spread across the country, the movement has received good dividends and holds tremendous appeal amongst the youth. Bullets and bombs do not scare him anymore, as he has savored truth of them since the day he declared a war on the enemies of Overtaken by a single purpose, Bitta defies death to achieve his goal in the midst of an extremely hazardous task to wipe out terror monetary support. Expressing our sincere gratitude, paying our prayers to the Almighty, Divine Minister for Tourism till 28th October 2012. He is referred as one of the closest. Congratulations. And the award goes to Relcom Technology Private Limited. May I please call upon stage Mr. Amit Birman. Mr. Amit Birman is the director, Mr. Ran Singh Birman, he is the chairman, Mr. G.R. Chumbal and Mr. A.K. Chanchal. Ladies and gentlemen, put your hands together and congratulate and welcome Relcom Technology Private Limited on stage. Ladies and gentlemen, put your hands together. The music should be your applauses. So keep on applauding, because each one of you, as I already said, is a winner sitting under this. We congratulate all the winners. Congratulations, sir. Keep on applauding for each and every one, because each one has earned this award, has walked trips to Disneyland, watching the sunset with your loved ones in the pristine beaches of the world. Congratulations to Team Fairwell. A road trip with your friends in your brand new car. 1967 at Machilipatnam. Congratulations to Adarsh Cooperative Bank Limited for being the best performing cooperative bank in Rajasthan. The dance crew coming in. So these are the performers for tonight. Congratulations. The entertainment for this evening is brought to you by Skeleton Dance Crew. Ladies and gentlemen, can we all applaud wholeheartedly for these very talented people who have put up some really exciting and innovative acts and have lightened up our... Subodh Khan Sahai Ji, Time Research, TVBP, Barnwal, UK Chaudhary Ji, और बहुत दूर से हर कोने कोने से आए हुए हमारे बिजनेसमैन, हमारे भाइयों, हमारे साथियों, बहुत आपको मुबारक कि आज आपको एक अच्छे मिशन के लिए, अच्छे काम के लिए अवार्ड से नवाजा गया। बहुत बड़ी जिम्मेदारियां हैं आपके ऊपर, हमारे ऊपर। हमने देश को कैसे मजबूत करना है, यह जरूरी नहीं है कि अगर कोई फौज का जवान या पुलिस का जवान सरहदों की रक्षा करने के लिए, इस भारत माता की आजादी की रक्षा करने के लिए वो कुर्बानी देता है, वो एक मिशन पे चलता है। आपका भी मिशन एक वैसा ही है, जो अपनी इंडस्ट्री, अपना काम, अपना बिजनेस, उसमें मजबूती, उसमें मेहनत, उसमें लगन लगा करके
अपने भारत माता का नाम पूरी दुनिया में ऊंचा करता है, अपने भारत को मजबूत करता है, अपने देश को मजबूत करता है, उतना ही योगदान हम आपका मानते हैं। पर कई बार हम चाइना को देख के, कई लोग तो बड़े खुश होते होंगे, पर अगर दूर का सोचे चाइना को देख करके कि कहीं हम, हमारी इंडस्ट्री, हमारा बिजनेस कमजोर तो नहीं हो रहा, कि आने वाला अगर फ्यूचर देखें, आने वाला वक्त देखें कि उसके लिए हमें कोई नुकसान तो नहीं हो रहा, यह हमारे लिए आज बहुत सोचने का विषय है। क्योंकि हिंदुस्तान पूरी दुनिया के अंदर अपने हाथ से, अपने हुनर से, जिसको कभी सोने की चिड़िया कहा जाता था, विदेशों से ऐसे आके हिंदुस्तान के ऊपर कब्जा नहीं किया, कोई छोटी सी बात नहीं थी, हमारे हिंदुस्तान को गुलाम किसी कारण किया गया, क्योंकि हिंदुस्तान सोने की चिड़िया था, इसके हाथ का हुनर है जो दुनिया के अंदर इसको जाना जाता है। कहीं वो चीज, हमारे जो हाथ का हुनर है वो समाप्त तो नहीं हो रहा, कहीं हम चाइना के ऊपर डिपेंड होके तो नहीं रह गए। मैं बड़े दूर की बात सोचता हूं, खुदा ना खासा ऐसा ना हो, कहीं चाइना के साथ हमारे रिलेशन ठीक ना रहे कभी, तो क्या हमारे हाथ का हुनर, हमारी मेहनत, हमारे पुराना इतिहास, पुराना कल्चर, बुजुर्गों बुजुर्गों का जो आगे बच्चों तक सारी चीजें चल रही, क्या उस वक्त काम वो कर पाएंगी, क्या हम अपने पैरों पे खड़े रह पाएंगे। हमें अपने आप पे खड़े होना है, हमें अपनी पहचान एक अपने भारत की अलग बनानी है, हमारी दुनिया में पहचान एक अलग होनी चाहिए। अगर हमारा चाइना के साथ कंपटीशन है तो वो कंपटीशन का मुकाबला करके हमने अपने देश को मजबूत करके, हमने कोई कमजोरी नहीं लानी है, चाहे उसके लिए हमें थोड़ा सा नुकसान भी उठाना पड़े, पर हर चीज हम चाइना पे डिपेंड रहे, और उसके लिए हमारी सारी पॉलिटिकल पार्टियों को आपके लिए बहुत कुछ सोचने की जरूरत है, इंडस्ट्रियलिस्ट के लिए बहुत सोचने की जरूरत है कि आप कितनी मेहनत के साथ, दिन रात एक करके, नुकसान भी होता है फायदा भी कुछ होता होगा, आप कितनी मेहनत के साथ अपने देश को एक पिलरों के ऊपर खड़ा करते हैं, हम आपके लिए क्या कर सकते हैं, पॉलिटिकल पार्टियां आपके लिए क्या कर सकती हैं, सरकारें आपके हौसलों को बढ़ाने के लिए क्या कर सकती हैं, इसके लिए हमें बड़े सोचने की जरूरत है। हम पीड़ित होते हैं, कई बार सोचते हैं, हम इलेक्शनों में लग जाते हैं, कभी एमपी की इलेक्शन में, कभी एमएलए की इलेक्शन में, कभी कॉरपोरेशन की इलेक्शन में, कभी पंचायत की इलेक्शन में, फिर बीच में कोई इलेक्शन आ जाती है उसमें लग जाते हैं, फिर रात को टेलीविजन के अंदर रोज किसी न किसी बात पे हमारी डिस्कशन होती रहती है, कभी करप्शन के ऊपर, कभी किसी मुद्दे के ऊपर। हम आपके लिए क्या कर सकते हैं, हम आपको कैसे मजबूत कर सकते हैं, जो जिन्होंने जो हमारे हिंदुस्तान के पिलर हैं, जो सहारा है आप, मेरा ख्याल उसके लिए हमारे पास सोचने का वक्त नहीं रहता। ये हमारे बड़ा दुख है, बड़ी पीड़ा। और चाइना को जब हम देखते हैं, वहां के लोगों को जब लोगों से उनकी बातें सुनते हैं, तो हमें अपने देश के ऊपर एक बहुत बड़ा फिक्र होता है। हमें आपके लिए सोचना पड़ता है कि कहीं आपको कभी किसी तरह की कमजोरी ना आए। हम बार बार अपने दोस्तों को, अपनी पॉलिटिकल पार्टियों को, अपनी सरकारों को कहते हैं कि अपनी इंडस्ट्री, अपना बिजनेस हिंदुस्तान के अंदर मजबूत करो। गुजरात भी हिंदुस्तान का हिस्सा है, गुजरात को हिंदुस्तान से अलग नहीं है, पर कई बार सोचने पे मजबूर हो जाते हैं कि वाकई ही गुजरात हिंदुस्तान का हिस्सा है, सोचने पे मजबूर हो जाते हैं। वहां सुबह एक बिजनेसमैन उठता है, सुबह एक व्यक्ति उठता है, वो नए एक काम की तलाश में निकल जाता है, नए बिजनेस की तलाश में निकल जाता है, नए व्यापार की ओर तरफ चले जाता है। हमारे हाथ कब रुक जाए हमें पता नहीं है। ये बड़ी एक पीड़ा और दुख और सोचने की बात है, और इसके ऊपर हम सोच रहे हैं। और आपको भी कहूंगा, जो मैंने कुछ बातें कही, तो मैं बिजनेसमैन बिल्कुल नहीं हूं, हम तो सीधे आदमी हैं, राजनीति करते हैं, देश की सेवा करते हैं। मेरे जो विचार हैं उसके ऊपर जरूर एक बार सोचना कि आने वाला फ्यूचर हमारा क्या होगा और देश की राजनीति कैसी होगी। सारा कुछ, जो भी कुछ आने वाले वक्त के अंदर चलेगा, वो देश की राजनीति के ऊपर चलेगा। जिस दिन हम राजनीतिक लोग
अपने स्वार्थ छोड़ देंगे, हम अपने देश को मजबूत कर लेंगे। और चाहेंगे हमारा आभार प्रकट करना चाहेंगे आपकी आज की शाम की मौजूदगी के लिए। हम धन्यवाद करते हैं श्री एम एस बिट्टा जी का कि आज हमारे इस खास शाम में वो शरीक हुए। थैंक यू वेरी मच सर।